रियल हो रहा है यार, इसका रियल हो रहा है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सब के अच्छे और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो आज का एक छोटा सा वीडियो लेके आए हैं और वो है पार्टनर के साथ, वो ही है एक खांसी का वीडियो, कॉफिंग चैलेंज। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो आप लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हो और आप लोग ने बार बार बोला था कि रियल करने के लिए। तो मेरा तो अभी रियल कॉफिंग नहीं हो रहा है पर इसका हो रहा है, ठीक है। तो ये भी करेगी और मैं भी करूँगी। तो इसका देखा कौन कितना टाइम तक कर सकता है खास। इसका तो रियल हो रहा है तो ये तो ज्यादा टाइम करेगी है ना। मेरा तो मतलब रियल नहीं हो रहा है, फिर भी मैं ट्राई करूंगी। देखेंगे कौन कितना टाइम तक कर सकते हैं। ओके गाइस, चलिए हाँ स्टार्ट। इसका रियल है, इसका रियल हो रहा है यार, इसका रियल हो रहा है। रियल हो रहा है इसका। हो गया रियल हो रहा है। चुप कर, हो गया तेरा। तो रुकी नहीं। इसका रियल हो रहा है। तो अभी वेदर चेंज हो रहा है तो इसको सर्दी हो गया था, तो इसलिए इसका जो कफिंग है, जो खांसी है, ये रियल था। इसलिए इतना अच्छे से ये कर पा रही थी। अब मम्मी का भी रियल हो रहा है। सच में रियल हो रहा है। मेरा भी रियल हो रहा है। मम्मी को भी सर्दी हो गई। सर्दी नहीं हुआ है, दोनों एक साथ। चुप हो जा मेरी माँ, चुप। मेरे लिए, मैं सच में बोल रही हूँ, मैं कितनी अच्छी से वीडियो बनाती हूँ मुझे नहीं पता, पर ये जब वीडियो बनाएगी ना तो देख लेना, इसका फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि बहुत एक्टिंग क्वीन है, बहुत एक्टिंग करती है बहुत अच्छे से, ठीक है। उम्र पे मत जाओ इसकी, है तो 10 साल की पर इतना अच्छा एक्टिंग करती है और ये इतना ज़्यादा ड्रामा क्वीन है कि क्या बताओ हम आप लोगों को। तो गाइस, कफिंग चैलेंज है, ज़्यादा हम खास नहीं सकते, तो बहुत हो गया हमारा ये वीडियो। और आप लोग बार बार बोलते हो कि पार्टनर के साथ, तो इसलिए मैंने पार्टनर के साथ किया, ठीक है। तो गाइस चलिए, ये छोटा सा वीडियो हम क्या पर खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बाय। तब तक के लिए बाय। तो चलिए गाइस, बाय।